बीजेपी को घेरिले राजा विधानसभा रे उठिला रत्नभंडार चाबी कथा महाप्रभु को कथा उठाई सरकार को चैलेंज देले राजा। मोहन सरकार को बीजेडी विधायकों को चैलेंज विधानसभा रे रत्नभंडार चाबी कथा उठाई मोहन सरकार को चैलेंज करिसेंती बीजेडी विधायक रणेंद्र प्रताप स्वाई। मंगलवार विनियोग बिल आलोचना रे भाग नहीं वरिष्ठ बीजेडी विधायक रणेंद्र प्रताप स्वाई कहिथिले रत्नभंडार चाबी तामिल नै गले बोली कुहागला। एमिति कि रत्नभंडार चाबी तामिलनाडु रे पकाइला बोली मध्य कुहागला। तेणु एबे सीबीआई तदंत करी तामिल को बांध बोली कहिसेंती राजा स्वाई। यासो विधानसभा रे राजा आहुरी भी कहिसेंती खोद प्रधानमंत्री ओडिशा आसी रत्नभंडार चाबी कथा कहिले। रत्नभंडार चाबी तामिलनाडु पळैछि बोली कहिले। तेणु जदि रत्नभंडार चाबी तामिलनाडु जाइछि तेबे काहेकि बांधुन बोली प्रश्न करिसेंती राजा। ए घटना रे सीबीआई तदंत कुआडे गला बोली कहबा सहित मोहन सरकार को चैलेंज करिसेंती बीजेडी विधायक। जानि रखिबा उचित जे गत साधारण निर्वाचन समय रे रत्नभंडार चाबी प्रसंग को सामना को आनिथिला बीजेपी। रत्नभंडार चाबी तामिलनाडु पळैछि। रत्नभंडार लूट हेउछि बोली बारंबार कहबा सहित सरकार को आसिले रत्नभंडार खोला जिबा सहित ए घटना रे सीबीआई तदंत करा जिवो बोली कुआ जायथिला। एतमिति कि खोद प्रधानमंत्री ओडिशा रे निर्वाचनी रैली करबा समय रे एई कथा को उठाइथिले। आ एबे सरकार को आसीबा परे एई कथा को उठाई मोहन सरकार को टार्गेट करिसंती राजा स्वाई। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।